हेलो गाइस एंड वेलकम बैक टू द चैनल। रिकॉर्डिंग हो रहा है नए DJI Osmo Action 4 से। डू लेट मी नो हाउ डू यू फाइंड दी वीडियो क्वालिटी। माइक पे मैं अभी भी काम कर रहा हूँ बिकॉज परफेक्ट माइक मिला नहीं है। बाय द वे मैंने वीडियो यहाँ पे इसलिए स्टार्ट किया है, ये रही हमारी हीरो एट्रिया। इसका स्पीडोमीटर जो है अंदर के अंदर ही गिर गया है एंड अगस्त 20 को कंप्लेंट डाली है वारंटी के लिए। डीलर के पास जाके आया मैं, उन्होंने सब फ़ोटो वीडियो सब खींच के डिटेल्स लेके आगे हीरो को भेज दिए हैं। आज सितंबर 11 है शायद, अब तक पार्ट आया नहीं है। तो ये पार्ट्स की मारामारी मैं बताना चाहता हूँ सभी जगह पे है। आई मीन ऑल ब्रांड्स नाउ डेज, बिकॉज इतनी सारी वेराइटीज़ हो गई हैं स्कूटर्स बाइक्स वगैरह की कि डीलर्स को स्टॉक रखना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। इसका स्टॉक रखे कि उसका रखे, ये चलेगा कि वो चलेगा, ये लगने वाला है कि वो लगने वाला है, किसी को पता ही नहीं रहता है। मतलब ये डोमिनार में भी इशू है, कावासाकी में भी इशू है, बेनेले में भी इशू है, TVS में भी इशू है, सब जगह इशू चल रहा है। तो ये आप लोग अभी लेटेस्ट अगर कोई 2 व्हीलर्स ख़रीदते हैं, 4 व्हीलर्स ख़रीदते हैं, तो ये इशू आपको थोड़ा ध्यान में रखना ही पड़ेगा। बात करते हैं वीडियो के टाइटल और थंबनेल की। तो मेरे iQube में पीछे के व्हील से 3-4 दिन से काफ़ी गंदा आवाज़ आने लगा था, एज इफ़ पानी जाके ब्रेक्स जैम हो गए और समथिंग लाइक दैट। तो अभी क्या है एग्जैक्टली पता नहीं। वीडियो के साउंड जो आ रहे थे वो मैं इस क्लिप के बाद डालूंगा। मैं जा रहा हूँ अभी सेंचुरी TVS वाकड़ेवाड़ी पे। सुबह गाड़ी छोड़ी थी, उन्होंने अभी रैम्प पे ली है एंड काम स्टार्ट किया है। तो देखते हैं क्या इशू निकलता है। 99% इट इज़ जस्ट ब्रेक्स जो क्लीन करके वापस लगाने पड़ेंगे। एंड इसके बाद मैं क्लिप्स डाल रहा हूँ, आप लोग वो क्लिप्स देख सकते हैं, सुन सकते हैं कैसे आवाज़ आ रही थी मेरे iQube के पीछे वाले व्हील से। सॉरी, इधर आवाज़ बहुत रहने वाला है बिकॉज आज बहुत रश है इधर। मंडे पे यूजुअली रश रहता ही है। सो इतनी सारी धूल निकली है। इन्होंने भी कुछ क्लिप लिया है शायद, वो मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखो मिट्टी भरी हुई है इसमें, और ये कुछ कंडीशन है अपने ड्रम का, मतलब प्लेट का। इसमें बाल देखो कैसे घुसे पड़े हुए हैं, काफ़ी गंदगी है। तो शायद क्लीन होना है अभी, तो ये क्लीन हो जाएगा तो हम थोड़ी देर में बाइक स्कूटर घर पे लेके जाएंगे। अगर आपके भी स्कूटर में कुछ इशू है, या फिर किसी भी TVS बाइक में इशू है, या फिर इवन बजाज वगैरह और किसी बाइक में भी, सभी जगह पे ऐसे आजकल ये नंबर्स लिखे जाते हैं। तो ये इनके लोकल वर्क्स मैनेजर के नंबर है। उसके बाद ये सर्विस हेड के नंबर है इस शोरूम के लिए। हर एक शोरूम के पास मल्टीपल ये रहते हैं, बहुत सारे अलग अलग आउटलेट्स रहते हैं। तो ये अभी मिहिर भिड़े जी जो हैं, मैं इनको काफ़ी सालों से पहचानता हूँ। ये सेंचुरी TVS के पुणे रीजन में जितने भी इनके वर्कशॉप्स हैं उनके हेड हैं ये। उसके ऊपर TVS के टेरिटरी मैनेजर ये महाराष्ट्र का शायद रहेंगे, तो इनका ये नंबर है। उसके ऊपर ये रीजनल ऑफिस का नंबर एंड ईमेल एड्रेस है। तो आपको अगर ऐसे कुछ इश्यूज़ आते हैं, मैं बहुत सा टाइम पे ग्रुप्स पे पढ़ता हूँ ना, ये इशू आया वो इशू आया, तो आप इन नंबर्स पे पहले कांटेक्ट करो, है ना। एक के बाद ये एस्केलेशन मैटरिंग है। पहले नंबर 1 को करो, फिर नंबर 2 को करो, फिर नंबर 3 को करो, फिर नंबर 4 को करो। मतलब यहाँ सॉल्व नहीं हो तो यहाँ जाओ, यहाँ सॉल्व नहीं हो तो यहाँ जाओ, यहाँ सॉल्व नहीं हो तो यहाँ जाओ। ब्रांड न्यू बाइक्स वेटिंग फॉर डिलीवरीज। RR 310s, Radons, Apache 180, 160, Ronin, बहुत सारी हैं। Jupiter 125,
ये शायद मैं लूँगा फ्यूचर में वापस, बिकॉज इसकी डिक्की काफ़ी बड़ी है। इन टॉर्क थोड़ा सा और क्लीनिंग हो रहा है, रस्ट निकाल रहे हैं। शायद हम लोगों ने पानी में से चलाई थी साइकिल, इसीलिए उसमें रस्ट पकड़ लिया है। या हमारा जो स्कूटर वॉश करता है, जो बंदा वॉश, थोड़ा सा और क्लीनिंग हो रहा है, रस्ट पकड़ लिया था अंदर, तो मे बी हम लोगों ने पानी में से डाली रहेगी स्कूटर, या फिर जो वॉचमैन है जो स्कूटर क्लीन करता है रोज़ सुबह, उसने शायद पानी ज़्यादा मार दिया रहेगा। उसको बोलना पड़ेगा कि पानी ना मारे आगे से व्हील्स के साइड पे, अदरवाइज़ ऐसा रस्टिंग सब स्टार्ट हो जाएगा। ब्रेक लाइनर्स क्लीन हो गए अभी पूरे, थोड़े से उसको जॉइंट्स को ऑयल लगाएंगे एंड असेंबल करेंगे, लगा देंगे वापस। ऐसे पूरा व्हील नीचे उतारना पड़ता है, फिर आप उसका जो है ना ब्रेक्स का हब जो है वो निकाल पाओगे या फिर डाल पाओगे। इजी एक्सेस नहीं है। नॉर्मल स्कूटर का कैसा रहता है, स्विंग आर्म सेकंड नहीं रहता है तो इशू हो जाता है। तो ऐसे निकलता है और ऐसे बैठता है। सब कुछ असेंबल हो गया है। टायर का जो आवाज़ था, ब्रेक का आवाज़ था, वो फिक्स हो गया है। OBD पे डाल के यहाँ पे जो सर्विस रिमाइंडर आता है वो निकाल रहे हैं। उसके लिए उनको पूरा रीसेट करना पड़ता है। ये जो रिमाइंडर है ये निकालने के लिए OBD कनेक्ट करके इनको रीसेट करना पड़ता है पूरा। गाड़ी का ब्रेक सब कुछ ठीक हो गया, नो इश्यूज़। घर तक चला के ले आए हैं 3 किलोमीटर। बट जो ये वार्निंग था वो रिज़ॉल्व हुआ नहीं है। वो उन्होंने बोला कुछ अपडेट लगेगा TVS के पास से, और उन्होंने मुझे नंबर दिया है, उस नंबर पे मुझे कांटेक्ट करना है। तो कल परसों मैं देखूँगा, कांटेक्ट करूँगा और देखूँगा क्या फ़ीडबैक है उनका। और नेक्स्ट जब मैं विज़िट करता हूँ सर्विस पे ये इशू रिज़ॉल्व करने के लिए, तब मैं शायद फिर से क्लिप्स ले लूँगा। बाकी थैंक्स फॉर वॉचिंग, लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। सी इन अ न्यू वीडियो वेरी सून। They've slipped out of my control and you know where they hide. Your love's a little heavy, you're touching me already and it's working up my nerves. You should probably forget me 'cause I'm terrified you'll get me when I'm